कितनी घटिया आवाज है तेरी, कितने गंदे वीडियोस बनाता है तू। कुछ नहीं होगा तेरा, जीवन भर यहीं पड़ा रह जाएगा। दस पुत तेरा हेड डाउन कास्टों चंगा भला हसदा सिमोन कास्टों आ जेड़े दरवाजे तुम्हारा सब इतना मजाक उड़ाते हैं, तुम उन्हें कुछ बोलते क्यों नहीं? एक बार उन्हें जाकर बोलो कि मैं अब इस दुनिया में नहीं रहा, फिर देखना वो क्या कहते हैं। क्या? लेकिन क्यों? जाकर कहो तो सही।